সেজে ছেলে রে ছোগাড়ো, হে সেজে ছেলে রে ছোগাড়ো, এ তো লাগে কে বোর পাড়ো, ভনড়া কে রো মোর মারা চিত্রডান ছো। উপস্থিত মনোরথী পরিবার এবং શ્રીનાથજીની આ ગુણગાથાનું રસપાન કરવા આવેલા સર્વે વલ્લભીજનો, પંચમ દિવસની સવારે આપણે એકત્રિત થયા છીએ અને સુંદર સુયોગ છે, આજે પૂર્ણિમા પણ છે અને ત્યારે પૂર્ણિમાના દિવસે આપણી પૂર્ણાહુતિ છે અને જેમ પૂર્ણિમાના દિવસે પૂર્ણ ચંદ્ર પ્રકાશિત હોય એમ આપણા બધાના હૃદયમાં, અને આપણે જો ચકોર છીએ તો આપણો ચંદ્રમા તો શ્રીનાથજી બાવા છે, એ પણ આજે સંપૂર્ણ રૂપે આપણા હૃદયમાં પ્રકાશિત થઈ ચૂક્યો છે। એ દર્શન દ્વારા હોય, એ મનોરથ દ્વારા હોય, એ કથા દ્વારા હોય, એ વૈષ્ણવના સત્સંગ દ્વારા હોય, એ કીર્તનો દ્વારા હોય, એ રાસલીલા દ્વારા હોય, એ રસિયાગાન દ્વારા હોય, અનેક પ્રકારથી શ્રીનાથજી બાવાએ એમનો ઊંચો ઉઠેલો હસ્ત આપણા બધાના માથે રાખ્યો છે અને આપણે બધા જ આ આનંદને, આ સુખને અનુભૂત કરી રહ્યા છીએ કે શ્રીનાથજી બાવાએ કૃપા કરી છે અને એમની કૃપાથી જ અહીંયા આવી શક્યા, એમની કૃપાથી જ આ લાભ લઈ શક્યા અને એમની કૃપા આનંદ રૂપે આપણા સર્વના હૃદયમાં અંકિત થઈ ચૂકી છે। શ્રીનાથજી સ્વયં આનંદ રૂપ છે, રસરૂપ છે, પ્રેમ રૂપ છે, એ રસોવૈસહ છે, એ પુષ્ટિ પુરુષોત્તમ છે। મર્યાદા પુરુષોત્તમ અને પુષ્ટિ પુરુષોત્તમના ભેદમાં જો વિચાર કરવા જઈએ તો મર્યાદા પુરુષોત્તમ જે સ્વરૂપે મંદિરમાં બિરાજતા હોય એ જ સ્વરૂપે કૃપા કરે અને પુષ્ટિ પુરુષોત્તમ એવા છે કે વૈષ્ણવ જે ભાવ લઈને ગયો હોય એવું સ્વરૂપ ધારણ કરીને કૃપા કરે છે। આજ અમારા શ્રીનાથજીના ચરિત્રમાં જુઓ ને, શ્રીનાથજી બાવા કે ચરિત્રમાં આપ દેખીએ, જબ નંદદાસજી કે ભાઈ તુલસીદાસજી રામચરિત માનસ કે રચયતા ઓર અનન્ય અનુરાગ શ્રી રામચંદ્રજી કે ચરણારવિંદ મેં ઉનકો હૈ ઓર અનન્યતા કા સન્માન શ્રીજી ભી કરતે હૈ। જે જેને પણ ભજતો હોય એનો થયો કે નહીં એ સૌથી પહેલો પ્રશ્ન, તમે માનો એને જેને પણ માનો પણ એના થયા તમે, પ્રશ્ન જે થાય છે જેને માનીએ છીએ એના થઈ જ નથી થતા। અનન્યતા એ કમી નથી, એ કમજોરી નથી, એ ગૌરવ છે, પ્રેમીનું એ ગૌરવ છે। ઓર તુલસીદાસજી કી વાર્તા જો પ્રસિદ્ધ હૈ, આયે શ્રીનાથજી કે પાસ પર રામચંદ્રજી કે ચરણો મેં ઇતની અનન્યતા હૈ, કહા અરે પતિ અમારે રામ હૈ, નંદાસી જે ચર્ચા હુઈ કે તુમને અમારે તો પરંપરા સે રામ કી ભક્તિ થી, તુમ કૃષ્ણ કો પ્રેમ કબ સે કરને લગે। નંદાસી ને સુંદર ઉત્તર દિયા કે પતિ હમારે રામ હૈ, અયોધ્યા સસુરાલ મન વ્યભિચારી હૈ ગયો, સુન તુલસી બંસી કી તાર। કે વૈસે તો પતિ રામ હૈ, અયોધ્યા સસુરાલ હૈ, પર મન વ્યભિચારી વહે ગયો, સુન બંસી કી તાર। પર જબ સે શ્યામ સુંદર સલોને કી વેણુ સુની હૈ ને, મન વ્યભિચારી હો, મન ઉસકો પ્રેમ કરને લગા, મન ઉસકા હો ગયા। ઓર આય કે તુલસી મસ્તક તબ નમે જબ ધનુષ બાન લેહો હાથ। તુલસીદાસ જી ને આગ્રહ રખા કે મેરા મસ્તક તો તબ ઝુકે જબ શ્રીજી રામ રૂપ સે દર્શન દે, રામ હોકર મિલે તો કિત મુરલી કિત ચંદ્રિકા કિત ગૌવન કો સાથ, ઓર અપને જન કે કારણે કૃષ્ણ ભય રઘુનાથ। અમારા શ્રીનાથજી બાવા અપને જન કે કારણે, તુલસીદાસ જી કો ભી અપના માના, એ મેરા ભક્ત હૈ, ઓર ઉસી સમય ઉનકે મનોરથ પૂર્ણ કરને કે લિયે તુલસીદાસ જી મુરલી છોડ દી, મોર પીછ છોડ દિયા ઓર ધનુષ બાણ લેકર રામચંદ્રજી કી તરહ ખડા હો ગયે। તુલસીદાસ જી કા મનોરથ એ પુષ્ટિ પુરુષોત્તમ કી વિશેષતા હૈ,
जो भाव भक्त लेकर जाए भगवान वैसे होकर उसको मिलता है। कोई बाल भाव से आता है, कोई वात्सल्य भाव से आता है, कोई माधुर्य भाव से आता है, कोई स्वामी सेवक भाव से आता है, कई कई भाव भक्तों के हैं। जैसा अधिकार वैसे भाव, जिसका जैसा भाव जैसा अधिकार। आ साचो ने आ खोटो केम कही सकाय, एनो अधिकार छे, एनी विशेषता छे। हरेक भक्त भगवान के लिए विशेष है, कोई छोटा बड़ा भगवान के लिए नहीं है। शास्त्र के अनुसार कोई छोटा बड़ा भक्त हो सकता है, भगवान के अनुसार कोई छोटा बड़ा नहीं हो सकता। शास्त्रों में शर्तें हैं, भगवान के पास कोई शर्त नहीं। कृपा किस पर हो, ये जब प्रश्न पूछे कि कैसे, इसलिए वो अकबर बादशाह और गुसाई जी का प्रसंग आता है। जब अकबर बादशाह ने बीरबल से कहा कि तुम तो रोज अपने गुरुदेव के पास जाते हो। देखो अकबर बादशाह के भी 9 रत्नों में कई रत्न गुसाई जी के सेवक थे, बीरबल पहले गुसाई जी के सेवक थे। तानसेन कितनी बार सानिध्य में आए, मानसिंह राजा गुसाई जी के शरण में आए। 9 रत्नों में से कई कई रत्न गुसाई जी के सेवक हुए, शरण में आए। पर ऐसा प्रसंग बीरबल के बारे में आता है कि जब गुसाई जी का मुकाम उनके वहां हुआ आगरा में, और सेवक साथ में थे, और पूछा बीरबल ने कि गुसाई जी प्रदेश करने क्यों पधारते, उनको जो चाहिए मैं दे दूंगा। जब अहंकार मन में दिखा तब गुसाई जी ने कहा कि हम कोई वस्तु के लिए प्रदेश जाते हैं, हम तो दैवी जीवों के उद्धार के लिए जाते हैं। तब गुसाई जी ने इतने शब्द कहे कि जीव भलो थो पर अब हमारे काम को नहीं रहे। जीव अच्छा था पर अब हमारे काम का नहीं रहा, क्योंकि अब अहंकार उसके अंदर आ गया। तो जब पूछा कि खुदा कैसे मिले, प्रसिद्ध कथा है, तो गुसाई जी के पास आए और गुसाई जी ने कहा बादशाह को, जैसे तुम हमको मिले वैसे ही खुदा मिले। समझ में नहीं आई बात महाराज, देखो हम प्रजा हैं आप राजा हो, हमारे आपको मिलना हो तो कितनी परवानगियां निकालनी पड़े, कितने लोगों को पूछना पड़े, कितनी सिफारिशें निकलवानी पड़े, तब जाकर बादशाह से मुलाकात हो। पर आपको हमें मिलना हो, राजा को प्रजा को मिलना हो, तो कोई भी समय कोई भी जगह कभी भी आकर मिल जाए, बस खुदा ऐसे ही मिलता है। हम जो मिलने निकले तो कितने कितने शास्त्रों के नियम आचरण ये सब पालने पड़े, जो जो व्रत उपवास नियम साधन बताए हैं उन सबको पालना पड़े। पर जब आपको किसी को मिलना हो, आप जब कृपा करते हो, आप अपनी पुष्टि लीला करते हो, तब जीव कैसा भी हो कहीं भी हो उसको सहज में सुलभ आप हो जाते। तो ये पुष्टि पुरुषोत्तम है हमारे श्रीनाथ जी बाबा, और पुष्टि पुरुषोत्तम की विशेषता ही ये है, जैसा जैसा भाव भक्तों के जैसे भाव वैसे होकर श्री जी मिलते हैं। उनका वैभव देखकर डर मत जाना। कई बार लोग डर जाते हो, श्री जी तो इतने वैभव में घी तेल के कुएं हैं, यूं है यो है, ना ये तो सब व्यवहार है, भक्तों के समर्पण है, उसका भी आदर है, पर वो सहज सबके लिए सुलभ है, ये बात मत भूलना। वो बाहर सब कुछ वैभव दिखाई देगा, निज मंदिर में कोई वैभव दिखता है, वहां तो सादा ही पिछवाई आदि बस यही। वो स्वयं तो भक्तों के लिए सहज सुलभ होकर विराजते, इसलिए कभी भी बड़ा मंदिर देखकर भगवान से नहीं डर जाना चाहिए। मंदिर तो भक्तों के भावनाओं से निर्माण होते हैं, पर अंदर विराजे हुए ठाकुर जी तो सहज साधारण में साधारण जीव, पापी में पापी जीव को भी सुलभ होते। एक भगवान ही तो है जो हमारे दोषों को नहीं देखता, एक भगवान ही तो। हम लोग दोषों के कारण भगवान से दूर होते, ना ना हमारी अंदर अपराध आवा, स्वभाव आवी, आदतो आवा, इतने भगवान पासे नहीं जवा। अरे भगवान जे के छे जे आपने पाप माथी मुक्त करावी सके, बाकी दुनिया में कोई एवो नथी जे पाप माथी आपने मुक्त करी सके। और इसीलिए भगवत सन्मुखता सदा बना रखनी चाहिए। श्रीनाथ जी बाबा का यहां आनंद हमने लिया, वह झांकी हमारे नेत्रों में बसी,
अब जब भी घर जाए सुबह सुबह बस ये भाव करें, उस झांकी का स्मरण करें, अनुसंधान करें। श्रीनाथ जी बाबा हमारे नेत्रों में विराज गए, तो ये पुष्टि पुरुषोत्तम श्रीनाथ जी बाबा है और उनके गुणगान हम करने एकत्रित हुए हैं। इसलिए श्रीनाथ जी के स्वरूप को समझाते हुए साखियों में भी भगवदियों ने कहा, दक्षिण कर कटी पे धर्यो धर्यो ऊर्ध्व करवा, श्याम रूप श्री जी सदा निरखो आठो या। दक्षिण कर कटी पे धर्यो, दमड़ा श्रेयस दमड़ो हाथ कटी ऊपर राखे, अंगुष्ठ बार अंगुष्ठ दिखाए, रस ले गयो री मेरी भरी मटुकिया ले। तो कई कई भाव श्रीनाथ जी के स्वरूप के तो अनंत भावे हैं। तो अंगुष्ठ बार क्यों है, अंगुष्ठ दिखाकर जो जो दर्शन करने आते हैं ने उनके भाव रूपी रस का श्रीनाथ जी ग्रहण करते हैं। अंगुष्ठ दिखाए रस ले गयो री मेरी भरी मटुकिया, और भरी मटुकिया क्या, हमारा हृदय ही मटकी है। घणी बार घणी मटकी ने ठाकुर जी ढोली दे, घड़ा ने फोड़ी दे, घड़ा ने ले जाए ले गए, तो तेमा खाटू दही हो ने भगवान ढोली दे। घड़ा लोगों ने केवा खाटा हो, चढ़ेला मोड़ा हो, बधा अ रसिया गाता हो, नंदमोहन पेला ने खबर नहीं शू थी, आम ने आम ठीक है बधु, पर ठीक है તારા માટે શું કરીએ, તો કાયમ ચડેલા ખાટા, ભગવાન છે ને આવી માટલી ઢોળી દે, અહંકાર થી અકડ થઈ ગયા હોય એની ફોડી દે, અને પ્રેમ થી ભરેલી હોય એને ઠાકોરજી સાથે લઈ જાય, લે ગયો મારા ઘટ માં બિરાજતા શ્રીનાથજી, યમુનાજી મહાપ્રભુજી, બિરાજતા શ્રીનાથજી, યમુનાજી મહાપ્રભુજી, કાનમનનું છે ગોકુળ વનરાવન, મનનું છે ગોકુળ વનરાવન, રતનનાગણિયામાં તુલસીના વન, મારા ગયો સંગ
विराजता श्रीनाथ जी यमुना जी महाप्रभु जी। मैं तो चितड़ू श्रीनाथ जी ने चरणे थे, बीजी कोई भेंट धरो न धरो, आ चित्त श्री जी ने धरी ने जजे। यदि सदाय आपू मन श्री जी ना चरणों में लागे, એના શ્યામ રંગમાં એવા રંગાઈ જઈએ કે આ 84 લક્ષ ના ફેરાઓ આપણા સફળ થઈ જાય, જીવનનો અંત સમય પણ આવે ને તો આપણને આ નાથ દ્વારાની છેલ્લી ક્ષણો યાદ આવે કે જીવનના અંતિમ સમય સંકોચ લાગે, શરમ લાગે, બધા આગળ નીકળી ગયા, ફરી ત્યાં જ જવાનું, એ જ ક્લાસમાં, એ જ ટીચર, એ જ લોકો, એને સંકોચ લાગે. અને અમારા ભગવદીઓ કહે કે અરે જીવ, વારે ઘડીએ જન્મ અને મૃત્યુ લઈ ફરી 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 એ જ ક્લાસમાં આવતા તને શરમ નથી આવતી? પુનરપિ જનનમ પુનરપિ મરણમ પુનરપિ જનની જઠરે શયનમ, પુનઃ પુનઃ વહી વહી આકર, તુજે શરમ નહીં? કુછ તો સંકોચ કર, કુછ તો શરમ રખ. મોકા દિયા હૈ ભગવાન ને, માનવ બનાયા, ઉસમે ભી વૈષ્ણવ ધર્મ મિલા, ઉસમે ભી શ્રીજી કા પ્રેમ મિલા, ઉનકે લિયે પ્રીતિ હૃદય મે આઈ. અબ ઇસસે અચ્છા સંજોગ ઓર ક્યા હો સકતા, યે ભવપાર હોને કા ઇસસે ઉત્તમ સંજોગ ભગવાન ઓર કોન સા દેગા?
सही मौका यही जन्म में है, और अब वापस चांस नहीं लेना, अपने तो यही श्री जी की निकुंज में पहुंचना है। दक्षिण कर कटी पे धर्यो, बस वही हाथ। देखो पूरे श्री जी को याद ना करो ना, तो श्री जी के कोई अंग का भी स्मरण रखो ना तो भी कल्याण होगा। कोई चरणारविंद का स्मरण रखें, कोई मुष्टिष्क का हस्त का स्मरण करें, कोई ऊर्ध्वभुजा का स्मरण करें। ऊर्ध्वभुजा का भी यही भाव बताया, यो श्रीनाथ जी बुला रहे हैं, कहते हैं तो कहा बुला रहे हैं, तो कोई को बुलाए तो यूं बुलाया जाता, यूं बुलाया जाता, किसी को बुलाओ, कोई ने बुलाओ तो आम बुलाओ, आम बुलाओ, भाव यही बताया। श्रीनाथ जी का वाम अंग है वो स्वामी जी का भाव है, स्वामी जी का स्वरूप, और स्वामी जी रूप श्री वल्लभ है। तो श्री जी कहते हैं मैं बुला तो रहा हूं निकुंज में कि आओ, पर यूं नहीं, यूं बुला रहा हूं, सीधे मत आना, वल्लभ की और ब्रह्म समन लेकर आना तो प्रवेश मिले, इसीलिए ही बुला रहा, सीधा तो कहां प्रवेश है, आमंत्रण ही टेढ़ा है उसका। वो तो है गिरधर सब ही अंग को बांको, और सही पूछो न तो श्री जी की भक्ति में टेढ़े लोगों का ही काम है या सीधों का काम, सीधों के लिए बहुत अवतार है भगवान के, जो माला फेरने में रत हो, जो पाठ करने में रत हो, जो उपवास कर रहे, सीधे साधे लोगों के लिए बहुत से अवतार है, टेढ़े लोगों के लिए ही कृष्ण हुआ है। अर्थ सकल तहनो सीधो लीला माये ताणी नहीं, वो तो सभी अंग का बांका, केवल नाम से नहीं, स्वरूप से नहीं, गिरधर सभी अंग को बांको, सभी अंग से टेढ़ा है, सभी लीलाएं भी टेढ़ी हैं उसकी। जिस दिन हमको ये लगे कि हाँ कृष्ण को आज समझ गए, उसी दिन ऐसा कुछ करेगा तो योगा, ये तो सोचा ही नहीं था, बस कृष्ण को, कृष्ण का आनंद लो, उसको समझने के बहुत प्रयास में जिंदगी खपा दोगे तो भी वो समझ में आने वाला नहीं, वो तो अनंतम ब्रह्म है, सत्यम ज्ञान अनंतम, उसका अंत ही नहीं है। जो चीज पूर्ण तब दिखाई देती हो जिसका अंत हो, जो अनंत हो वो पूर्ण नहीं आभासित या प्रकाशित हो पाती। तो ऐसे हमारे श्रीनाथ जी बाबा श्याम रूप श्री जी सदा निरखो आठो याम, श्रीनाथ जी के जो स्वरूप की वर्णन है, और श्रीनाथ जी की जब गुणगान करने बैठे हैं तब उनके साथ ये दो स्वरूप जो विराजते हैं, एक नवनीत लाल का और दूसरा श्री विठल नाथ जी का, उनकी भी थोड़ी स्वरूप के दर्शन की जो भाव करें, क्योंकि श्रीनाथ जी गुणगान करने ही बैठे हैं, तो ऐसे तो कई कई चर्चाएं हैं, पर सभी पहलुओं को थोड़ा थोड़ा स्पर्श करें। पूरे श्रीनाथ जी के मंदिर की भावना है, पर भाव भावनाओं में कहा जाता है कि जाहिर में उसको प्रकाशित नहीं करते, हमारी भाव भावनाओं को प्रीत हृदय में राखिए, भावनाएं हृदय में भावन करने के लिए होती है, उसकी चर्चाएं नहीं होती। देखो पुष्टि मार्ग में या कृष्ण भक्ति में, ये प्रेम की भक्ति में, जहां प्रेम लक्षणा भक्ति है वहां रीजन नहीं होते हर एक वस्तु के, वहां इमोशंस होते हैं, आने पाछल शु कारण, जब मर्यादा मार्ग में आपने करी है ना कि दीवो प्रगटाओ पाछल आ कारण ने, तिलक नी पाछल आ कारण ने, कंटी नी पाछल आ कारण, मर्यादा भक्ति में दरेक वस्तु करवानु रीजन हो, अने कृष्ण भक्ति पुष्टि भक्ति में दरेक नी पाछल इमोशन छे, कि ये करने से क्या भाव प्रगटेगा, कौन सी भावना इसके पीछे है, वहां कारण नहीं है, क्योंकि कारण में लॉजिक होता है, और प्रेम को जब जब कारण मिलता है प्रेम छोटा हो जाता है। पूछे तब आने केम प्रेम करो छो, कि भाई पैसा बहु है ने एटले तो प्रेम नानो थी, तब आने केम प्रेम करो, दिखाओ में सारो है एटला माटे प्रेम नानो थी जाए, आने केम प्रेम करो, आ बहु मोटा पद ऊपर छे एटले, जो कारण प्रेम ने मळे ए दिवसे प्रेम नानो थी जाए। इसीलिए पुष्टि भक्ति में जो भी आप करते हो उसका रीजन नहीं है, उसके पीछे इमोशंस है, कभी यशोदा जी का इमोशन, कभी गोपियों का इमोशन, कभी सखाओं का इमोशन, कभी नंद बाबा का इमोशन, हरेक के पीछे भाव भावना, जो पुष्टि मार्गी शब्दों में कहूं तो हमारी भाव भावना, स्वरूप भावना, लीला भावना और भाव भावना, तो वह करके हम अपने अंदर वो इमोशन प्रगटाते हैं,
तो रीजन नहीं, इमोशन प्राप्त करने के लिए कि माला जी बना के क्यों दुर्गे? व्रज भक्तों का भाव मेरे अंदर आए, झारी यमुना जी का भाव मेरे अंदर आए, ये भावनाओं की प्राप्ति के प्रकार है। तो नवनीत लाल का स्वरूप विठलनाथ जी का, नवनीत लाल विराजते हैं, जो एक शतराणी की वार्ता आती है, और यमुना जी में से चार स्वरूप जो उनको प्राप्त हुए क्षत्राणी को, और महाप्रभु जी के पास पधराए, और उसमें से ये नवनीत लाल का स्वरूप श्री महाप्रभु जी ने गज्जन धावन को पधरा दिया। और गज्जन धावन पर तो ऐसी कृपा नवनीत लाल ने की, और वह स्वरूप वापस महाप्रभु जी के विराजे, और फिर सबसे ज्यादा जिन स्वरूप की सेवा महाप्रभु जी ने की है वो है नवनीत लाल के स्वरूप। श्रीनाथ जी तो जगुद्धारक रूप से विराजे, पर निज सेव्य स्वरूप जो महाप्रभु जी के कोई हैं, तो ये नवनीत लाल है। और इसलिए श्रीनाथ जी के दर्शन करो पर नवनीत लाल के न करो तो वो दर्शन अधूरे। विशेष रूप से जो श्री वल्लभ के माथे विराजे, इनके निज सेव्य में विराजे, सेवा में जो विराजे, वो है नवनीत लाल। और अनेक विधि लीलाएं नवनीत लाल की तो वहां प्रसिद्ध हैं, क्या क्या गाथाएं गाएं गज्जन धावन पर, तो कैसी कैसी कृपा नवनीत लाल पे, इतना निरोध उनका सिद्ध हो गया गज्जन धावन का, एक क्षण गज्जन धावन नवनीत लाल के बिना नहीं रह सकते और नवनीत लाल उनके बिना नहीं रह सकते, परस्पर स्वरूप भावना उनकी ये है कि नंदालय के आंगन में यशोदा जी ने माखन का लौंदा हाथ में दिया है, और घुटुरन चलन तरैन तनु मंडित, नंदालय के आंगन में घुटन से चल रहे हैं, हाथ में माखन है। बाल कृष्ण लाल होते हैं उनके हाथ में लड्डू होता है, और नवनीत लाल होते हैं उनके हाथ में माखन होता है, ये दोनों स्वरूप में भेद। गणा एवा जीवा होए के भगवान लाडवो बतावे तो खेचाई ना में, अरे माखन वो तो नित नवीन भाव है गोपियों के, और वह प्रभु स्वीकारते हैं। अनेक अनेक भावनाएं बताई हैं। तो नवनीत लाल के स्वरूप के पास में श्री विठलनाथ जी का स्वरूप विराजता है, जो श्री हरिराय महाप्रभु जी ने जिनकी सेवा की, और जो स्वयं गुसाई जी के, जिनके नाम पर से गुसाई जी का नाम विठलनाथ जी पड़ा है वह स्वरूप, और वह स्वरूप तो विशेष रूप से गुसाई जी के घर में ही विराजा, ऐसे विठलनाथ जी का दिव्य स्वरूप यहां विराजमान है। तो जब भी श्रीनाथ जी आए तो ये दोनों स्वरूप की विशेषताएं हैं, और वैसे अन्य स्वरूप पे भी विराजते हैं, उनकी भी चर्चा पर उस समय अभाव है, कई चर्चा है। तो विठलनाथ जी का स्वरूप दोनों मुष्टिक कमर में है, ऐसा स्वरूप है, जैसे विठोबा जी का स्वरूप विराजता है, एक हाथ में शंख है और दूसरे हाथ में कमल है। स्वामिनी जी और यमुना जी दोनों विराजती है विठलनाथ जी के साथ, चरण से कटी तक गौर और उससे ऊपर श्याम वर्ण है। और इनकी स्वरूप लीला भावना यह है कि जब प्रभु ने वेणुनाद किया और सभी गोपियां आ गई, जहां नेत्र खोले ठाकुर जी ने अनेक गोपीजनों को देखा, और देखा और कमर पर हाथ रख के आश्चर्य से उनके सामने देख रहे, अरे गोपियां कैसे आ गई। और फिर वचन बोलते स्वागतम वो महाभागा प्रियम किम करवाणी व्रजस्या नाम एम कश्चित ब्रूतागमन कारणम रजन्येषा घोर रूपा घोर सत्व निषेविता। अरे स्वागत है आपका, यू आधी रात को यहां कहां से आ गई? और गोपियां चकित होकर देख रही है, बुलाया आपने और आप ही पूछ रहे। तो दोनों कमर पे हाथ रख के आश्चर्य से ठाकुर जी देख रहे, एक भाव ये। दूसरी एक लीला भावना उनकी ये भी है कि जब रास हो रहा था और प्रभु रसदान आनंद का दान कर रहे हैं, अब तब गोपियों के मन में मद आया, तब ठाकुर जी कमर पर हाथ रख के देख रहे हैं, एक तो कृपा कर रहा हूं और आप मद कर रही हो, ये भी एक भाव है। तो ये जितने स्वरूप हैं रास लीला के अंतर्गत के स्वरूप हैं। द्वारकाधीश का भी स्वरूप देखो तो द्वारिका के धीश, वो एक अलग भावना है, वो मर्यादा पुष्टि का मर्यादा आदि का स्वरूप, जो द्वारिकाधीश के द्वारिका के राजा धीराज रूप से विराजते, बढ़िया काकरोली में जो विराजते हैं द्वारिकाधीश, हमारे यहां तो सब निकुंज लीला की भावना है। तो उनकी भावना आंख मिचोली की लीला की भावना है,
कि एक बार स्वामी जी निकुंज में विराजी हुई थी, प्रभु की प्रतीक्षा कर रही थी और चुपचाप प्रभु पीछे से आए और स्वामी जी के नेत्र मूंद लिए और दूसरी दो भुजाएं प्रकट की, अधर पर वेणु पधराई, कोहम कोहम ऐसे करके वेणुनाद ठाकुर जी, मैं कौन हूं, क्योंकि आप तो निकुंज के नायक हो, द्वारिकाधीश। तो ये स्वरूप की भावना द्वारिकाधीश की, वैसे मथुराधीश का गोरज छूरित श्यामल अंग गौचरण आदि का, तो जो स्वरूप आप देखो सबके पीछे कुछ न कुछ लीला भावना। गोकुल चंद्रमा जी का स्वरूप देखो तो रास के मध्य में तासा माविर्भूत शौरी स्वयमान मुखाम्बुजः पीतांबर द्रष्टृग्वी साक्षात् मन्मथम्, ऐसा स्वरूप है। मदन मोहन लाल जी का स्वरूप लघु रास का स्वरूप है। तो ये सब बालकृष्ण लाल जी का माखन लड्डू लेकर घूमते गुट जो रिंगण लीला कहते हैं उसका स्वरूप बताए। और ये सातों स्वरूप की भावना और श्रीनाथ जी आठवे, तो ये अष्टयाम के जो दर्शन है वो दर्शन श्रीनाथ जी एक एक स्वरूप की भावना से देते हैं। जैसे हमारे अष्ट सखा की भी भावना है ना, एक एक समय में कीर्तन कौन कौन गान करता है पूरा उसका प्रकार बताया है, वैसे ही अष्टयाम के जो दर्शन की भावना है उसमें एक एक स्वरूप की भावना से दर्शन श्रीनाथ जी बाबा देते। तो ये विठ्ठलनाथ जी का स्वरूप रास में गोपियों को आमंत्रण दिया हुआ स्वरूप है। तो इन दोनों स्वरूपों की भावना भी हमारे यहाँ प्रसिद्ध रूप से गाई गई। श्रीनाथ जी के साथ अनेक विध लीलाएं जुड़ी हुई हैं, अनेक विध भावनाएं जुड़ी हुई है। स्वयं श्रीनाथ जी या मेवाड़ बिराजे तो नाथ द्वारा को भी ब्रज बनाया है, इसलिए यहाँ बनास के लिए यमुना जी का भाव होता है, पर्वत के लिए गिरिराज जी का भाव करते हैं, क्योंकि गिरिराज जी में भी तीन शिखर हैं और तीनों जगह विविध समय में लीला होती है। जैसे गिरिराज जी का आदि शिखर है तो सारस्वत कल्प में ठाकुर जी ने वहां लीला की, गिरिराज जी में देव शिखर है बद्ध शिखर, तो कहा जाता है कि श्रीनाथ जी बाबा अभी वहां क्रीड़ा कर रहे हैं और जब भविष्य में वहां पधारेंगे ब्रज में तब ब्रह्म शिखर पर लीला करेंगे। अत्यारे श्रीनाथ जी नी लीला गिरिराज जी में क्या चाले छे ये पण आपणे ख्याल हो, वहां अखंड लीला चल रही श्रीनाथ जी। तो श्रीनाथ जी के साथ इन स्वरूप की भावना और सातों सात मंदिर की जो भावनाओं का विचार करो तो कई द्वार हैं, सीपोर आदि अनेक जो पूरे मंदिर की भावनाओं का क्रम है उसकी भी चर्चा हो सकती है। हरेक की भावना से मोती महल सामने विराजता, उसको मोती महल क्यों कहते हैं जहां वल्लभ कुल विराजते हैं, उसकी भी पूरा भावना ब्रज में ऐसी भावना की जाती है कि एक बार जब ठाकुर जी और राधा जी की सगाई तय होने वाली थी और सबने वहां ब्रजभान जी कीर्ति जी को कहा, अरे एक तो तुम्हारी छोरी 2 साल बड़ी है और ऐसी गोरी गोरी है वो रोकारो कारो, ये कहां तय कर दिया आप? सब आके कहने लगे, कीर्ति जी को समझाने लगे, अब हुआ हम तो आज तय करने जा रहे हैं सगाई। कीर्ति जी को हुआ कि कुछ ऐसा करूं कि सगाई टूट जाए, हमारी ऐसी गोरी गोरी राधा को कहां कारे कारे सुब्या दे। और आए ब्रजवान जी कीर्ति जी, ऐसे ब्रजवासी लीला गाते हैं तो कई कई भावनाएं कई प्रसंग ग्रंथों में नहीं होते, वो तो हमारे ब्रजवासियों के मुख में विराजते। तो आए हैं, सोचा कि अब कैसे क्या करें, यशोदा जी को तो बड़ी पसंद आ गई राधा जी, हमारो तो हमारे तरफ से तो सब तय, क्या करना। तो बड़े महंगे मसराई मोती की माला कीर्ति जी के पास थी कि हुआ कुछ ऐसा करें कि ये लोग कर नहीं पाए और सगाई टूट जाए। तो वो बसराई मोती की माला ठाकुर जी को पहराई और कही कि ये मोती गाड़ा भर के लेकर आइयो, सगुन दे जाइयो और हमारी छोरी सुते कर जाइयो। अभी ब्रजभान जी कीर्ति जी राजा जी को लेकर चले तो गए, अब ये लोग यशोदा जी और सोचने लगे अरे ऐसे मोती कहां से लाए, अब कहां मिलेंगे ये सब।
ठाकुर जी ने कही मैया चिंता मत कर, मैं व्यवस्था कर दूंगा। तो नंदालय के पीछे बड़ो बगीचा थो, वहां पे ठाकुर जी गए और मोती की माला तोड़ी और मोती बिखेर दिए। अब रात को बिखेरे, सवेरे जाके देखे तो सब में झाड़ उगे और झाड़ में मोतियां लटक रहे हैं हजारों। और यशोदा जी से गई कि गाड़ा के गाड़ा भरो और भेजो वृषभान जी के घर, और कहो जाए ऐसे कि ठाकुर जी ने उन मोतीन सु एक महल स्वामी जी के लिए बनायो, यासु स्वामी जी रू वल्लभ जहां विराजे वाकू मोती महल कहो। ये भाव इसलिए मोती महल कहा जाता है। ऐसे हरेक स्थान की विविध प्रकार की लीलाएं, विविध प्रकार की भावनाएं हमारे। कमल चौक की क्या भावना, मणिकोटा की क्या भावना, निज मंदिर की क्या भावना, तिवारी की क्या भावना, सीपोर की क्या भावना, ये सब भावात्मक है। इन्हें केवल ईंट चूना पत्थर की दीवार या मकान नहीं मानना चाहिए, ये लीलात्मक और भावात्मक है। एक एक सीढ़ियों की भी भावना है हमारे, ये नवदा भक्ति का भाव है, प्रेम लक्षणा रूप है, सबकी भावनाएं बताई। तो श्रीनाथ जी के गुणगान में ये भी एक अंग रूप, उनको मंदिर भी, जैसे गिरिराज जी के ऊपर श्रीनाथ जी का मंदिर बना, वैसे ही अनाथ द्वारा में जो मंदिर है, जो अजब कुंवरी बाई की कुटिया में ठाकुर जी विराजते हैं। बाहर जब भी मंदिर बनाया गया तब कहा कि ये कुटिया ऐसे ही रहने दो, बाहर भले बड़ा मंदिर करो। इसलिए बाहर सब लोग कहते हैं कि वैष्णव की व्यवस्था, वैष्णव की व्यवस्था। अरे देखो तो सही, श्रीनाथ जी करते आपके लिए कितनी बड़ी जगह है। श्रीनाथ जी का निज मंदिर तो बड़ा छोटा सा, वो तो छोटे से आप विराजे वालो छप्पर तरी, आप तो छप्पर के नीचे विराजते। तो ये सब विविध प्रकार की भावात्मक, पूरा नंदालय का भाव है। किस प्रकार सारस्वत कल्प में नंद बाबा और यशोदा जी के वहां लालन विराजते और व्रजभक्त जिस प्रकार से सेवा करते, और उसी भावना से हमारे अष्टयाम के दर्शन है। ये भी श्रीनाथ जी के गुणगान का एक अंग है, अष्टयाम दर्शन। जब भी हम यहां आते हैं तब सबसे पहला विचार, मंगला क्या रे खुल से, राजभोग क्या रे खुल से। श्री जी से भी ज्यादा उनके दर्शन की तत्परता, उनका विचार, एनी व्यवस्था। घर में क्या रे वेला ना जाग्या, जीवन में क्या रे सूर्योदय थता ना जोयो है, ये नाथ द्वारा मा इन सूर्योदय जोई ले। तो घना सूर्यवंशी हो, सूरज माथे आवे त्यारे जागवा, घड़ा पहली बार सूर्योदय जो। तो अष्टयाम ने भावना पड़े, अने एज प्रकारे यहाँ श्रीजी ने लाल लड़ावा मार, जो हमारे यहाँ अष्टयाम की भावना श्री हरिराय महाप्रभु जी ने भी नित्य लीला में वर्णन किया। मंगला सुबह सुबह जब नंदालय में होती है, सभी व्रज भक्त जग जाते हैं, प्रात समय उठिके ब्रजमाला गावत मंगल गीत रसाला, कर श्रृंगार वथनिया धोवे अपनो अपनो दहो। मंगला कब होती है, जे देखाए छे एज नहीं जोवानु, जे जोवा आव्या छे ए जोईने जवानु। जो सामने आंख से दिखता है तो वही देख के चले जाते, पर मंगला में प्रभु का स्वरूप कैसा है। लटपटी पाग मरग जी माल, बिनगुल भूषण भूषण वितुत परम रसाल, रगमगे नैन देखे नंदला प्रभु के। क्योंकि आप पूरी रात्रि गोवर्धन गिरी सघन कंदरा, रैन निवास कियो पिए प्यारी। ये श्रीनाथ जी बाबा तो रोज पधार जाए गिरिराज जी की कंदरान में, और वहां पूरी रात्रि रास चला हो, और उस रात्रि में हुए रास का आवेश मंगला के समय व्रजभक्तों को मुखारविंद में दिखाई दे, और जब ये दिखाई दे तब मानना आज हमारे जीवन की मंगला हो गई। इसलिए मंगला दर्शन की विशेषता है, अमे उठ्यान मुख पहला जोई एते मंगला नहीं, पण रासमा अमारो अधिकार नथी, अने रासना दर्शन मुखारविंदमा अमारे करवा छे, तो ये रासना दर्शन मंगला समय मुखारविंदमा होय एटला माटे मंगळानो आग्रह। लालन जागो हो भयो, लालन जागो भयो हो, बिकसे कमल विमल बाली, सब बोलन लागे
जाते हैं, प्रभु पौड़े हुए हैं और दंडालय का पूरा चौक ब्रज भक्तों से भर चुका है। प्रभु के जागवे की बेला भई, पक्षियों नो कलरव थवा लागे, गायो पोताना गड़ा मा बांधेली घंटड़ियों ने वगाड़ी, प्रभु ने जगावा माटे विनंती करे। यशोदा जी की भी इच्छा होए लालन को जगाऊं, फिर जाके कमल नयन को नाही जगा, देखने जाए यशोदा जी के लालन को जगाऊं, पर ऐसे गाढ़ निंद्रा में पौड़े हो यशोदा जी को होए, अरे ये पूरे दिन गायों को चरावे जाए, थक जाए है, या को अभी और सोवे दूं, ऐसी ठंड है जल्दी कहां जगाऊं। वापस चली जाए, वापस थोड़ी देर होए जाकवे आवे, अरे मेरो लालन जगियो के नहीं, पर हिम्मत नहीं हो जगावे की, पर समय भई लालन को जगाए। मंगल भोग आनी के राख्यो और गिरधर लाल स्वागन सोचा, मंगल भोग पूरा साज कर लालन को जगाए हैं और प्रभु सुंदर सुंदर दूध मिश्री दही माखन आरोग रहे हैं। ब्रज भक्तों को ताप हो रहा है, कब हमको लालन के मुखारविंद का दर्शन होगा। और जहां मंगल भोग सराया और द्वार खोला, चारों ओर जय घोष होने लगा, बोलो गोवर्धन नाथ की जय। श्रीनाथ जी बाबा के मुखारविंद के दर्शन ब्रज भक्तों को हुए। कैसे देखो मंगला में जब दर्शन खुलते हैं, भक्तों के मुख कैसे खिल जाते हैं, देखो श्रीनाथ जी बाबा का मुखारविंद। और मुखिया जी आते हैं, मंगल आरती गोपाल की, मंगल आरती गोपाल की माई। मंगल आरती गोपाल की माई। और वह आरती के प्रकाश में श्रीनाथ जी बाबा का मुखारविंद कितना सुंदर है। नित प्रतिमंगल होत निरख मुख चितवन नयन विशाल की। मंगल आरती गोपाल की माँ। और जहां मंगला में मुखारविंद की झांकी हुई, ब्रज भक्तों को आनंद हो गया। दर्शन भयो सवेरो हरि जू को, दर्शन भयो सवेरो दिन ते दूनो लाभ भयो घर काज बचिया। ये सब यशोदा जी गोपियों को कहती है कि क्या है, सुबह होती और सब नंदालय में आ जाती हो, ऐसा तो क्या है मेरे लालन। हरी यशोदा तेरो लालन तो ऐसो भाग्यशाली है, मेरो दही रोज जाती मैं बिछतो नहीं, पर जब सु लालन के मुख देखकर बेचवे जावे लगी, मेरो सब दही बिक जाए। दूसरी कहवे लगी, अरे यशोदा तेरो लालन तो ऐसो भाग्यशाली है, बरसन सु मेरे गाय को बछिया नहीं होती थी, मुख देखकर गई और मेरे लाल गाय को बछिया हो गई, हमारे तो सकल मनोरथ पूरे हुए। यशोदा जी भी कहने लगे, तो तुम्हारे काम होते हो तो रोज आया करो दर्शन करने, गोपी के यही तो चाहिए। और रोज आए, मंगला को समय होए और अब यशोदा जी को होए कि लालन को श्रृंगार करो। कनक पाट बैठे मन मोहन, लाग रही जसु मति अति गोहन, सभी श्रृंगार वस्त्र ऋतु के अनुसार तैयार कर लिए हमारे श्रीनाथ जी बाबा। देखो रोज नए नए वाघा, रोज नए नए श्रृंगार, नए नए वस्त्र, और वैष्णव को मन में मनोरथ होते ही जाए और श्रीनाथ जी बाबा विविध भांति सुसजे, हरेक ऋतु के अलग, हरेक समय के अलग, हरेक रोज के अलग। और श्रृंगार का जब समय होता है, यशोदा जी ऋतु अनुसार वस्त्र निकालती हैं, श्रृंगार निकाल के रखती हैं, सोने के पट्टे में बिठाकर और सुहा का जल लेकर सबसे पहले ठाकुर जी को चमेली के तेल से मर्दन करके फुलेल से, और फिर अब स्नान कराती हैं। आओ गोपाल श्रृंगार बना, आओ गोपाल श्रृंगार पाछे उष जले
धराने के बाद लालन श्रीनाथ जी बाबा के हस्त में वेणु धरा दी। वेणु धरा कर दर्पण दिखाया, इतने में स्वामी जी आ गए। होड़ लगी दोनों में, तेरो मुख नीको के मेरो मुख प्यार। ठाकुर जी ने कहा, अरे राधा जी आप अधिक सुंदर हो। राधा जी ने कहा, नहीं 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 प्रभु आप अधिक सुंदर। ऐसी होड़ लगी और इतने में हर एक गोपी के मन में जो भाव थे, वह गोपी के बाद विविध प्रकार की सामग्री सिद्ध करके रखते हैं और श्रृंगार हो जाने के बाद गोपी वल्लभ भोग ग्वाल ठाकुर जी आरोप और ग्वाल के भोग ठाकुर जी को आप। और इतने में मैया ने राजभोग की तैयारी कर ली है, छाक बांध दी है ठाकुर जी को और कही सब सखान के साथ वन में जाओ, तब श्याम ढाक पर बैठकर सखान के साथ छाक आरोप। कई कई भाव राजभोग के हैं, नंद बाबा के साथ बैठकर आरोपते हैं। वहां गोपी जन छाक लाती है, यशोदा जी पठाती है और कहीं सखाओं के साथ मीठो बदन गोपाल आज दधी मीठो बदन गोपाल। यो विविध भांति की छाक, जय वत छाक, जय वत छाक सलो राजभोग में के बाद होते जो जो मनोरथ हैं, ठाकुर जी उन रजभक्तों को आनंद देते हैं, अनवसर हो जाते हैं श्री जी के। जहां हमारा अवसर नहीं वह अनवसर, अब तो रजभक्तों के साथ ठाकुर जी। प्रभु कभी भी अकेले नहीं होते, प्रभु अपने भक्तों से घिरे होते, रजभक्तों से घिरे होते। और वहां विविध भांति के कुसुमन रावटी, कुसुम फूलन को महल आदि विविध प्रकार की लीलाएं अनवसर के समय होती है। प्रभु पहुंच जाते हैं और दोपहर के बाद प्रभु के जागवे का समय होता है। सखाएं सेवा कर रहे हैं ठाकुर जी की। भागवत जी में ऐसा वर्णन आता है कि बड़े बड़े जो वृक्ष होते हैं ना, उनके मूल के ऊपर मस्तक रख के प्रभु पहुंच जाते हैं। नवरसों का दान भक्तों को, सखाओं को ठाकुर जी का। और जब जागवे का समय हो, सखा तो तत्पर है, जमुना जी में से जल भर के कोई लाए। जो पुलिंद जिया थी, गिरिराज जी की तरेटी में जो भील कन्याएं रहती थी, वो कंदमूल इकट्ठा कर छाब में भरकर आई। लीला मेवा आदि कंदमूल आदि इकट्ठा किया, सुंदर सजाया संवारा और लेकर आई। और यहाँ सखा ने, अर्जुन नाम के सखा ने शंखनाद किया ठाकुर जी को जगाने के लिए। सुबल श्रीदाम कहो सखन सो, अर्जुन शंख बजाइए,
घर जईवे की भई है बिरिया गिरधर लाल जगे सुबर कहो अर्जुन शंख बजे शंखनाद हुआ और गोवर्धन धारी जागे सुंदर मेवा भोग ठाकुर जी को धरा जारी भरकर धरी उत्थापन के दर्शन श्री जी के होते मानो वन में पहुड़ कर ठाकुर जी जागे दरेक समय श्री जी नु मुखारविंद जुदू छे मंगला समय जुदू श्रृंगार समय जुदू राजभोग समय जुदू उत्थापन समय जुदू ये तो घना नेम था मंगला ना दर्शन कर्या तो खरा हवे पाछा राजभोग मा शू जवा अरे हमारे श्रीनाथ जी बाबा हरेक दर्शन में नहीं छिन छिन बानी को रही और क्षण क्षण में उनकी शोभा और आभा कुछ अलग होती प्रभु हरेक समय में अलग है उस माधुर्य का रसपान करना चाहिए और जहां उत्थापन में ठाकुर जी जागे और वहां ब्रज में गोकुल में नंद बाबा यशोदा जी को ताप हुआ आओ मेरे गोविंद गोकुल के चंदा प्रभु सुबह आप पधारे हो हम सबको विरह भयो है अब कब वापस पधारो जल्दी पधारो नाथ आपके दर्शन के बिना हम जी नहीं पाएंगे